हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपने आईफोन के अंदर लो साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं चुटकियों में। अगर आपके भी आईफोन के अंदर लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आपके आईफोन में साउंड कम आता है स्पीकर में या फिर ईयरपीस में, तो इसको आप जो है कुछ ही सेकंड्स में, कुछ ही मिनटों में आप ठीक कर सकते हैं। जो कि यहाँ पर मैं आपको कुछ टिप्स बताऊँगा जिनको आपको फॉलो करना है और वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इसी तरीके से आईफोन से रिलेटेड वीडियोज़ देखने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको पहली सेटिंग में आपको बताता हूँ क्या करना है। पहले सेटिंग के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग के अंदर। ओके, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक फीचर नजर आएगा एसेसिबिलिटी। ओके, आपको इसके अंदर चले आना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है। यहाँ पर आपको एक फीचर मिलेगा हियरिंग डिवाइसेस, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपने इन दोनों में से कोई भी सेटिंग छेड़ रखी है, इसको आपको इनेबल रखा है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। ओके, दोनों सेटिंग को आपको ऑफ कर देना है। अगर यहाँ पर मेरी जो सर्चिंग हो रही है अभी फिलहाल में, तो मैं इसको जो है ऑफ कर दूंगा, बिकॉज मैंने आपको दिखाने के लिए इसको ऑन किया था, बट यहाँ पर आपको इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। ओके, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है मैं सेकंड सेटिंग के बारे में बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको जो है सेटिंग में जाना है फिर से, और यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको फिर से एसेसिबिलिटी में जाना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको जाना है टच के अंदर। ओके, टच के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक फीचर मिलेगा कॉल ऑडियो रूटिंग का, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसको जो है ऑटोमेटिक पे कर देना है। ओके, कॉल ऑडियो रूटिंग यहाँ पर अगर आपका हो रखा है तो इसको आपको जो है ऑटोमेटिक कर देना है। इससे भी आपकी जो प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व होगी अगर आपके आईफोन के अंदर लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो। ओके, इस सेटिंग को आपको कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है तीसरी सेटिंग के लिए फिर से सेटिंग के अंदर, और यहाँ पर अब आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको जाना है जनरल के अंदर और यहाँ पर आपको जो है फाइंड आउट कर लेना है ऑडियो लिमिट। ओके, यहाँ पर आपको ऑडियो लिमिट का फीचर मिल जाएगा। यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर ऑडियो लिमिट सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑडियो लिमिट का फीचर आ जाएगा। ओके, ऑडियो विजुअल का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको इसको देख लेना है। इनमें से आपको कोई भी सेटिंग नहीं छेड़नी है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आपकी फ़ोन नॉइस कैंसिलेशन आपने इनेबल कर रखा है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। ओके, बाकी यहाँ पर आपको कोई भी सेटिंग नहीं छेड़नी है, जैसे मैंने यहाँ पर कर रखी है इसी तरीके से आपको सेटिंग करके रखनी है। कोई सेटिंग ना तो ऑन करनी है, ना ही यहाँ पर आपको ऑफ करनी है। ओके, यहाँ पर आपको ध्यान से देख लेना है ऑडियो एंड विजुअल के अंदर इस तरीके से आपको सेटिंग करनी है। ओके, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी लास्ट सेटिंग बचती है। इसके लिए आपको जाना है फिर से सेटिंग के अंदर। यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पर आपको जाना है जनरल के अंदर। जनरल में जाने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर आपको एक फीचर मिलेगा ट्रांसफर और रीसेट आईफोन, आपको सिंपली इसमें क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दोस्तों रीसेट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका फेस आईडी जो है लेगा, ओके, स्कैन करेगा। तो यहाँ पर मैंने जो है सिक्योरिटी डिले लगा रखा है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा सिक्योरिटी मुझे मिल जाती है जो कि 1 आवर के लिए होती है। 1 आवर के बाद जो है ये फीचर इनेबल हो जाता है। ओके, आपके आईफोन में ये जहाँ तक मेरा आइडिया नहीं होगा, बिकॉज यहाँ पर बहुत से लोग जो है इसको यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही आप इसको रीसेट करेंगे, रीसेट ऑल सेटिंग, तो यहाँ पर मेरे पास तो ये ऑप्शन आ रहा है रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करते ही फेस आईडी ले रहा है, बट आपके पास क्या है, आपके आईफोन का पासकोड आएगा। ओके, आपको अपने आईफोन का पासकोड डालना है और रीसेट ऑल सेटिंग का फीचर फिर से आएगा, आपको उसको रीसेट कर देना है। इससे आपके आईफोन का डेटा डिलीट नहीं होगा। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके आईफोन की सेटिंग जो है डिफ़ॉल्ट सेटिंग में जो है रीसेट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपका आईफोन रिबूट होगा, फिर से एप्पल लोगो आ जाएगा, ऑन होगा, फिर से रीसेट होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ देर तक जो है वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपने आईफोन को यूज़ कर सकते हैं। आपकी ये प्रॉब्लम 101% तक जो है ठीक होने के चांसेस जो है बढ़ जाते हैं। ओके, इसके बाद दोस्तों फाइनल सेटिंग बचती है आपकी। क्या फाइनल सेटिंग दोस्तों आपकी फिजिकली है, यानी आपको अपने आईफोन के ईयरपीस को जो है क्लीन कर लेना है। आपके आईफोन के जो स्पीकर्स होते हैं नीचे, उसको भी आपको जो है क्लीन कर लेना है। बिकॉज दोस्तों स्पीकर आप क्लीन करके रखेंगे और आईफोन के जो ईयरपीस है इसको क्लीन करके रखेंगे तो इससे भी काफ़ी हद तक जो है प्रॉब्लम आपकी लो साउंड की ठीक हो जाती है। बिकॉज काफ़ी टाइम से अगर आप आईफोन यूज़ करते रहते हैं तो यहाँ पर डस्ट काफ़ी जो है जमा जाता है, मॉइस्चर काफ़ी आ जाता है, इसकी वजह से भी जो है आपको आईफोन में जो है लो साउंड की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो ये दोस्तों कुछ सेटिंग्स थी जो कि मैंने आपको बता दी, ये आपको करनी है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी आईफोन से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। अगर आपके मन में कोई सवाल, कोई सुझाव है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपकी पूरी तरीके से हेल्प करने की कोशिश करूँगा। सो गुड बाय।